आज की इस वीडियो के अंदर मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ Huawei P20 Lite को। मुझे पता है ये काफ़ी लेट में अनबॉक्सिंग करूँ, डिवाइस काफ़ी पहले लॉन्च हो चुकी थी, लेकिन एटलीस्ट अनबॉक्सिंग तो हो ही रही है। तो चलो अनबॉक्स करते हैं इस वीडियो के अंदर इस डिवाइस को। और डब्बे के अगर साइड पे देखा जाए ना, फ्रंट वाली साइड पे, तो आपको पता चलेगा 64GB इंटरनल स्टोरेज है, 4GB रैम है, ब्लू कलर में डिवाइस ये जो डब्बे में है। और उसके अलावा कोई डब्बे के ऊपर ख़ास लिखा नहीं हुआ, तो मेरे ख्याल में फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। तो ओपन करते हैं इसको। और ये हो गया ओपन। कुछ इस तरह इस रैपर में आपको है वो डिवाइस मिलेगी। इसको हम रैपर में से निकालते हैं। कोई प्रोटेक्टर नहीं लगा वो फ्रंट के ऊपर, लेकिन बैक के ऊपर प्रोटेक्टर आपको देखने को मिला, जो कि मैं रिमूव कर दूंगा डेफिनेटली। डिवाइस को साइड पर रखते हैं, बॉक्स में देख लेते हैं आपको क्या क्या मिल रहा है। बिल्कुल सामने आपको सिम इजेक्टर टूल मिल रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। उसके बाद आपको मिल रहा है कुछ पेपर गाइड, एक दफ़ा फिर गाइड। उसके बाद आपको मिली है डाटा केबल, जो कि है USB टाइप सी। USB टाइप सी केबल है, तो यह आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है, तो जो कि अच्छी बात है। उसके बाद आपको चार्जर मिल रहा है, और ये है Huawei का क्विक चार्ज। अब इसको यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा कितना क्विक है या नहीं है, तो ये भी एक अच्छी बात है। उसके अलावा देखा जाए बॉक्स के अंदर, तो यहाँ पे कुछ नहीं है। अच्छा, यहाँ पे ईयरबड्स मिल रहे हैं, जो कि बहुत बहुत ही बेसिक से ईयरबड्स है। जो पता था ऐसे ईयरबड्स होंगे, डेफिनेटली ये तो मैं यूज़ नहीं करने वाला। तो ये था कुछ अनबॉक्सिंग का एक्सपीरियंस। बॉक्स को रखते हैं हम साइड के ऊपर, ये चीज़ें मैं कर लेता हूँ साइड पे। और अब देखते हैं हम डिवाइस को। तो कुछ इस तरह आपको डिवाइस देखने को मिलेगा। इसको मैं ज़रा टर्न ऑन कर लेता हूँ, ताकि हम थोड़ा सा देख सकें अंदर स्पेक्स वगैरह के बारे में। तो रैपर को भी उतार लेते हैं यहाँ पर, और ये मैंने रैपर को जो है वो रिमूव कर दिया। काइंड ऑफ प्रोटेक्टर है, तो इसको हम साइड पर रखते हैं। और ग्लास बैक आपको देखने को मिल रही है, ब्लू कलर का डिवाइस है, फिंगरप्रिंट सेंसर बैक पे दिया गया है, Huawei की ब्रांडिंग भी दी गई है। और फ्रंट पे कुछ इस तरह का डिज़ाइन है। अब इसके अंदर USB टाइप सी है, और हेडफोन जैक भी दिया गया है, जो कि एक बड़ी अच्छी बात है 2018 की डिवाइस के मुताबिक। और टॉप पे आपको मिल रही है नॉच, यानी कि नॉच वाला डिवाइस है, क्योंकि नॉच जा रही है ट्रेंडिंग में, तो या नॉच वाला जो है वो आपको डिवाइस मिली है। बैक पे आपको डुअल कैमरा सेटअप मिला, जो कि 16 और 2 मेगापिक्सल का है। 2 मेगापिक्सल जो है वो बुकी इफेक्ट के लिए, फ्रंट पे आपको 16 मेगापिक्सल का मिल रहा है। ईयर पीस और कपल ऑफ सेंसर्स है। जायरो सेंसर्स के अंदर नहीं दिया गया। 3000 mAh की बैटरी है, क्विक चार्ज का सपोर्ट दिया गया है। हाई सिलिकॉन Kirin 659 प्रोसेसर है। ये वही प्रोसेसर है जो आपको Mate 10 Lite में भी मिलता है। तो डिस्प्ले Mate 10 Lite से काफ़ी अच्छी रखी गई है। और अब हम ज़रा मैं सेटिंग्स में जाके आपको एंड्रॉयड वर्जन दिखा दूँ, यहाँ पे अबाउट फ़ोन में जाके। तो एंड्रॉयड 8.0 आपको देखने को मिलेगा, यानी कि एंड्रॉयड ओरियो। प्री इंस्टॉल्ड है, 4GB रैम है, 64GB इंटरनल स्टोरेज है। कुछ इस तरह का डिवाइस देखने को मिल रहा है। अब मैं और वीडियोस लेके आऊँगा, इसकी आने वाली वीडियोस के अंदर मैं और भी बात करूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखें और सब्सक्राइब जरूर कर देना रिव्यू के लिए।